उधर दूसरी ओर बल्लू तेज बारिश से बचते हुए कभी किसी पेड़ की ओट में छुपता तो कभी शिकारी पंछियों से सावधानी से बचकर धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। दूसरे दिन सुबह बच्चों के जागने से पहले ही रानू जंगल की ओर निकल जाती है। वहां से वो अलग अलग तरह की ताजी सब्जियां और फल इकट्ठा करके लाती है। बाय बाय मम्मी। बाय बाय बच्चों, संभल कर जाना। चलो, बच्चे तो स्कूल चले गए, अब मैं भी सब्जियां और फल बेचने के लिए बाजार चली जाती हूँ। और जब बच्चे स्कूल चले जाते हैं तो रानू वही सब्जियां और फल लेकर बाजार पहुंच जाती है। रानू बाजार में जोरदार आवाज लगाती हैं। सब्जियां ले लो, सब्जियां, ताजी ताजी सब्जियां, सब्जियां ले लो, सब्जियां। दोपहर होते होते बच्चे स्कूल से निकलते ही सीधे बाजार की ओर चल पड़े, जहां रानू अपनी सब्जियों के साथ उन्हें इंतजार करती मिली। मम्मी, हम आ गए। बोलो बच्चों, इन फलों में से तुम्हें कौन सा फल खाना है? मम्मी, मुझे ये अमरूद खाना है। हाँ मम्मी, मुझे भी। रानू बच्चों को एक एक फल दे देती है। इधर बल्लू जैसे तैसे हर आने वाली मुसीबत का सामना करता हुआ बर्फीले पहाड़ों की ओर बढ़ता चला जाता है। कई मुश्किलों और लंबी उड़ान के बाद वो आखिरकार माँ जी के घर पहुंच जाता है। घर के अंदर जाकर बल्लू देखता है कि रानू की माँ सच में बहुत बीमार है, दर्द से कराह रही हैं। माँ जी, ओ माँ जी, क्या हुआ? अपनी आंखें खोलिए, देखिए मैं आ गया हूँ, बल्लू। कुछ देर बाद माँ जी धीरे धीरे अपनी आंखें खोलती हैं और बल्लू की ओर देखती हैं। जमाई राजा, तुम यहाँ इतनी दूर कैसे आ गए बेटा? कहीं ये मेरा सपना तो नहीं है? नहीं नहीं माँ जी, मैं सच में आया हूँ। अरे बाप रे, तुमने इतनी दूर आने की तकलीफ क्यों उठाई? ऊपर से बारिश का मौसम भी चल रहा है। क्या रानू और बच्चे भी आए हैं? नहीं माँ जी, और मैं अकेला ही आया हूँ। दरअसल बात कुछ ऐसी है कि तब बल्लू उन्हें सारी बात प्यार और अपनापन से समझा देता है। रानू को आपकी बहुत याद आ रही थी, उसे आपकी बहुत चिंता हो रही थी, इसीलिए मैं आपका हालचाल पूछने आ गया। मुझे भी आप सबकी बहुत याद आ रही थी। अच्छा हुआ बेटा तुम आ गए। माँ जी, आप जरा उठ जाइए, मैं आपके लिए कुछ दवाइयाँ और खाना लेकर आया हूँ। और देखिए, रानू ने अपने हाथों से सिला हुआ एक नया स्वेटर भी भेजा है। और हाँ माँ जी, मुझे जमाई राजा मत कहिए, मैं तो आपका बेटा हूँ, बिल्कुल बेटे जैसा। एक बूढ़ी चिड़िया के लिए इतना सब कौन करता है? तुम दिल के बहुत साफ हो बेटा, इसीलिए इतनी दूर चले आए। नहीं तो मेरे अपने 2 बेटों को यहाँ आए सालों हो गए। इतना कहकर माँ जी की आंखों में आंसू आ गए और वो फूट फूट कर रोने लगी। माँ जी, आप रोइए मत। अब जब तक आप पूरी तरह ठीक नहीं हो जाती, मैं यहीं आपके पास रहूँगा। आपके ठीक होते ही मैं वापस चला जाऊँगा।